सो गाइस वेलकम आपका फिर से न्यू वीडियो पे। और आज हम कुछ अनोखा करने वाले हैं। हम चिकन डिनर नहीं ले पाए तो आज हम रेड कलर की जो मिर्ची होती है वो हम खाने वाले। माय गॉड, मैं अभी से डर रहा हूँ गाइस कि मैं रेड कलर की मिर्ची नहीं खा पाऊंगा, बट आपके लिए कुछ भी गाइस, आपके लिए कुछ भी करूंगा मैं। आज चिकन डिनर नहीं ले पाया तो मैं आज एक मिर्ची खाऊंगा, मतलब चिकन डिनर नहीं, सॉरी गाइस, आज मैं मर गया हर एक मैच में तो हर एक बार एक मिर्ची खाऊंगा। तो हम गेम स्टार्ट करते हैं। आज हमारी अंतिम यात्रा उठने वाली है क्योंकि मिर्ची खाते खाते मेरी पेट जाएगा मैं सबका सब जल जाऊंगा, तो संभाल के खेलना पड़ेगा। और चिकन डिनर मैं अकेला लूंगा 1 by 1। मैं ज्यादा कोशिश नहीं करूंगा कि मैं मर जाऊं। मुझे आज मरना नहीं है गाइस, आपके वजह से। तो गाइस आज मुझे मरना नहीं है, आज मैं चिकन डिनर लूंगा। आज मैं मिर्ची नहीं खाने वाला हूं। मुझे बताया मिर्ची खाने कैसा लगता है, बिकॉज मैंने बहुत टाइम मिर्ची खाई है, मतलब खाई नहीं है, मेरे मुंह में आ गई हो कुछ खाते खाते। तो चलिए गेम स्टार्ट करते हैं। अभी एस्टिमेट टाइम है हमारा 1.37 सेकंड, मतलब 1 मिनट 37 सेकंड है। और वहां तक मैं आपके साथ बकबक करता रहूंगा और आप बकबक सुनते रहो। तो मैं आप थोड़ा सा गाना गा लेता हूँ, कुछ भी कर लेता हूँ, बट आपको ये वाला जो सीन में स्टार्ट हो गया हमारा तो हमें फॉरवर्ड करने की कोई जरूरत ही नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा गेम। लाइक अ मिर्ची, आई लाइक अ मिर्ची मेरे को लगी मिर्ची मिर्ची, मैंने खाई मिर्ची मिर्ची, मैंने खाई मिर्ची मिर्ची। अब मैं मिर्ची खाने के पहले शक्कर खाऊंगा, मैं शुगर खाऊंगा। मैं मिर्ची नहीं खाने वाला हूँ, मुझे पता है मैं मिर्ची नहीं खाने वाला हूँ क्योंकि मैं मरने नहीं वाला हूँ। मैं मरने नहीं वाला हूँ गाइस, बिकॉज आई एम अ प्रो गाय। हम प्रो है भाई, प्रो। अच्छा हम कुछ अनोखा करने वाले हैं। किसी को आवाज, ए भाई, ए भाई, ए ऑक्सीजन वाले भाई, आवाज आ रही है आपको मेरी? ए भाई बोलो कुछ। मैं यहाँ तेरे सामने टोपी वाला भैया, आप बोलोगे कुछ मेरे साथ? नहीं बोलोगे? ओके। हम तो चले, कहा मुझे नहीं बता। Asu, ano kamu? आछो माछो माछो पाछो, आछो माछो पाछो। अरे क्या बोल रहे हो भाई, कुछ समझ में नहीं आ रहा। Bajingan. भाई ये अलग सर्वर है क्या? अरे एशिया सर्वर में कौन से कुत्ते कमीने आ गए अभी? Bajingan pecu. हम तो उतरेंगे भाई सेफ जगह पे जहाँ कोई बंदा नहीं हो। Ayo gelut. बिकॉज मुझे मरना नहीं है, मिर्ची नहीं खानी है मुझे। आई नो मैं मिर्ची नहीं खाने वाला हूँ। हम उतरेंगे इनका आवाज बंद करना पड़ेगा हम लोगों को, बहुत परेशान कर रहे हैं लोग। तो हम वहाँ पे उतरे या यहाँ उतरे भाई, मुझे समझ में नहीं आ रहा। बच्चे की जान लोगे। आज मिर्ची नहीं खानी है मुझे, मिर्ची से डर लगता है। तो हम मिल्टा पे जाएंगे, मजाक करेंगे। गॉड की कसम मिल्टा पे कोई ना जाए तो मेरे भाई मिल्टा पे मत जा, यार आंसू चला के जाऊंगा मैं। आज मेरा सपना है मिर्ची में नहीं खाऊंगा। मुझे पता है मिर्ची बहुत तीखी लगती है, तीखी लगेंगे मुझे पता है, इसलिए मैं सही जगह पे जाके तमाशा करूंगा। मानो या ना मानो मेरा गेम ब्लैक हो रहा है। डोरीमोन, अरे डोरीमोन भैया क्या देते तो मिर्ची नहीं खानी मुझे भैया। डोरीमोन भैया एक अच्छी सी गन भी दे दो मुझे। अरे डोरीमोन भैया ने मुझे SKS S12 के क्या पता नहीं कुछ तो थमा दिया है डोरीमोन जी। मिर्ची नहीं खाऊंगा मैं, मिर्ची नहीं खाऊंगा मैं। माय गॉड, कोई मत आओ, मैं बच्चा हूँ छोटा सा, मुझे डर लगता है जी आपसे। ये कौन सी गन मिली है? क्यों यार इसका नाम ही भूल जाता हूँ मैं। PP90 बिजॉन। ओए होए, हम तो जाएंगे दूर, हमें कोई नहीं पकड़ सकता, हम तो बहुत ही बड़े शैतान। अरे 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 भैया गलती से हो गया भैया। भैया बॉट है क्या? बॉट है भैया, तू तो मर गया रे, तू तो मर गया। मर गया हमारा भैया, मिर्ची खाने से बच गया। थैंक यू गॉड। ओए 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 ओए, ओह शिट, नो नो।
खानी मुझे, मिर्ची नहीं खानी मुझे, मिर्ची नहीं खानी। 1 किल फिर से। मैं तो बच गया जी, मैं तो बच गया जी, मैं तो मरा नहीं जी। देखा गाइस, प्रो को मारना आसान नहीं है। प्रो बोटी प्रो है मैं सबको खा दूंगा, खा डालूंगा। कोई तो भूतेला सो रहा है या सांप का बच्चा नहीं हो तो अच्छा। सांप का बच्चा मेरे से दूर रहना, मैं काट डालूंगा तुझे सांप के बच्चे। हम तो अच्छे बंदे हैं, हम किसी से नहीं डरते, कोई भी आ गए तो मार देंगे हम। सो नथिंग है, कुछ नहीं है भैया, कुछ नहीं। यहाँ तो कुछ नहीं है, तो हम मिर्ची खाने से बच जाएंगे। हम पागल नहीं है भैया, हमारा दिमाग खराब है। ओए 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 बच्चे, अरे भैया भैया और हमारा निशाना बनने वाले भैया। भैया यू आर डेड, भैया यू आर डेड। ओए भैया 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 यू आर डेड भैया, यू कैन। भैया प्लीज मर जा मेरे भैया, बच्चे की जान लेगा क्या। हम तो फट गई हमारी, हम तो वापस ऊपर जा रहे हो, वापस आएगा, हमें देख लिया उसने। He got him, stay alert। यही होगा वो कमीना। ओए डराना मत। ओ दिखा दिखा, ए है 3 किल हो गए गाइस हमारे। वो भैया ने गाड़ी डायरेक्टली सीधा अंदर डाल दी थी और हमने बचा ली उसकी मौत थे हम। 1 मोर किल और कुछ नहीं मिला हमें अभी तक। वहां जाके थोड़ा सा लूट लेके गाइस उसे। जान लेगा क्या, नीचे से छुप के जाना पड़ेगा। उसने मुझे नोटिस कर लिया भाई, उसने मुझे नोटिस कर दिया, उसने मुझे नोटिस कर लिया है। उसने देख लिया, उसने देख लिया गाइस। ओए क्या हो रहा है, उसने हमें देख लिया है बट वो हमें कुछ नहीं कर सकता बिकॉज आई एम अ प्रो गाइस। हम तो प्रो है भैया, हमको कोई नहीं पकड़ सकता। जल्दी से भागो, कोई मार देगा पीछे से। जोन कहाँ आ रहा है, कि जोन यही बनने वाला है, थोड़ा संभाल के।
क्या बोलते गाइस, यहाँ से भाग जाए? नहीं, यहाँ ही रुकते हम, यही से। ओ गाइस मिर्ची खानी पड़ेगी, बस मिर्ची खा के वापस आते हम लोग। मिर्ची खा के वापस आएंगे हम लोग इस बार। सो गाइस आज मैं मिर्ची खाने वाला हूँ। मैं पबजी में हार गया इसके वजह से। नाइट छोटी वाली खाऊंगा मैं। गाइस मुझे बहुत जोर की मिर्ची लगी है। मैंने ज्यादा ही मिर्ची खा ली थी वहाँ। सो गाइस मुझे काफी जोर की तीखी लगी वो मिर्ची। मैंने आधी खाई थी वहाँ, आधी छोड़ दी मैंने। आधी किसी अगले मैच के लिए बचा के रखी मैंने। अभी इस मैच में हमें यूज करेंगे हम इस मिर्ची को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर से हमारा खेलना। हम फिर से मिर्ची खाने के बच्चे। सो हमारा गेम स्टार्ट हो चुका है और हम ऑल पे जाएंगे। हेलो, अरे देखा इसने क्या है, जो कपड़ा है ना पोछा, उसने अपने हेयर पे लगा लिया है पोछा। ए भाई, ए मम्मी, अरे ज़ोंबी है यार। ये देखो कैसा चल रहा है। तो हम फिर से जाएंगे सेफ जोन पे और हम सेफ जगह पे। अरे माइक किसी का तो खराब है, माइक बंद कर दो प्लीज, आपका माइक बंद कर दो भैया। होती थी ओए भाई, मारो ना मत, गन की गोलियां लो। आजा बच्चे बाहर आजा। ओहो एक किल तो हमने मार दिया। तू तो मर गया भाई। हमने एक बंदे को मार दिया है। वापस से हमें चिकन डिनर लेना है, हमें बताएं। हम चिकन डिनर लेंगे भाई, हम चिकन डिनर लेंगे। ये क्या? अरे भाई 8x, आई गॉट 8x। आज इस टाइम तो हमें चिकन डिनर पक्का ही मिलने वाला है, क्योंकि हमारे पास 8x है, 3rd लेवल का हेलमेट है, जो कि काफी डैमेज हो चुका है उस बंदे की वजह से। ओके यही गन रखता हूँ। नहीं, मुझे बता दो, मैं डरता हूँ आपसे। मुझे मारना मत भैया, मुझे एक बार छोड़ दो बस। यहाँ कोई पास रहा तो हमारा माइक कॉल पे, और आपका माइक कॉल पे होगा कि नहीं मुझे नहीं पता। बस जल्दी जाओ, हम आगे जाएंगे। हमें पता नहीं हमें क्या करना है। इसके अंदर कोई बंदा होगा तो मेरे हाथ से बहुत गंदा पिटने वाला है। मेरा ऊपर जाने छोड़ो, हमारे को नहीं चाहिए। मेरी माइक ड्रॉप, अरे रॉकी प्लीज यार, यही ला दो। भाई कोई चीज क्या चलाइए, ये तो बता रहे हो, मेरा लीजिए 200 स्पीड जाएंगे हम। चलो हमारी गाड़ी। I hate this song because I don't love this song. अरे गेम लैग हो रहा। ओहो, तू तो मर गया। भैया मेरे मुंह से निकल गई, क्या बताऊं भैया। निकल गया भैया, आपने तो मार दिया भैया। फिर से एक मिर्ची खानी पड़ेगी, मैं मिर्ची खा के वापस आता हूँ। गाइस वापस से एक मिर्ची खाने वाला हूँ मैं, और मुझे अच्छा तो नहीं लगा पर मैं खाऊंगा। भाई मैंने फिर से मिर्ची खा ली है बहुत। इस बार मेरे होंठ सूज गए। मैं अभी बोल भी नहीं पा रहा हूँ, बट फिर भी मैं एक टाइम फिर से चिकन डिनर लेने की कोशिश करूंगा
और नहीं ले पाया तो दिस टाइम आई विल क्यूट सॉरी आई विल यार कुछ बोल नहीं पा रहा हूँ मैं, बंद कर दूंगा ये खेलना। अभी हम इंतज़ार करते हैं नेक्स्ट मैच का और हम खेलते रहेंगे जब तक हमें चिकन डिनर नहीं मिलता। जो मैंने आपसे उम्मीद रखी थी वो मैं उस पर खरा नहीं उतर पाया, तो सॉरी। गलत कर दी, हम उसको मार सकते थे बट हमने नहीं मारा। हमें लगा उसको गाड़ी से लिपट आएंगे बट नहीं निपटा पाए। प्रीति कम है, प्रीति प्रीति कॉल पे रखो। प्रीति मैं यही खड़ा हूँ, प्रीति आजी चाचा प्रीति प्रीति मैं यही खड़ा रहूंगा जब तक तू नीचे नहीं आती। प्रीति मैं कबीर सिंह हूँ। प्रीति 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 ओ माय गॉड, प्रीति ने बड़ी छलांग मार दिया ऊपर से, हमारे ऊपर से छलांग मार दी। बट दिस टाइम आई कैन विन, देन आई क्विट दिस गेम। मैं इस गेम को बंद कर दूंगा यार, प्लीज मुझे नहीं खानी, मेरा होठ सूख गया है मैंने खा के। मैं अब इससे ज़्यादा नहीं खा सकता। 3 बार मैंने खा ली मिर्ची और उस अगली बार तो नहीं खाने वाला हूँ मैं। आई स्वेयर इस बार नहीं जीता तो मैं क्विट कर दूंगा। अरे भाई ऑल पे मेरा भाई कोई बंदा है, कोई प्रीति सिंह है यहाँ पे, क्योंकि मैं कबीर सिंह बोल रहा हूँ। हेलो कबीर स्पीकिंग, हेलो कबीर स्पीकिंग, हेलो कबीर स्पीकिंग, एनीवन हियर? प्रीति यस प्रीति प्रीति यू आर प्रीति? हे ब्रो कुछ तो बोल। कैसे हो यार? प्रीति भाई मेरी प्रीति मिल गई, देखो मेरी प्रीति मिल गई। आई लव यू प्रीति। सॉरी प्रीति, मैं जा रहा हूँ प्रीति। आई लव यू कबीर सिंह बनना चाह रहा हूँ मैं प्रीति। वापस आऊंगा मैं। ए तू हैकर है ना? मैं हैकर नहीं हूँ भैया, मैं तो मामूली इंसान हूँ। लोग भी नहीं होते क्योंकि लोग के जैसे मरा हो तो आप लोग भी बोल सकते हैं मुझे। प्रीति हमारी प्रीति चली गई, हमारी प्रीति। हमें नीचे जाना है इस बार, हमें नीचे नहीं खाना पड़ेगा। छुप के चिकन डिनर लेंगे इस बार। हम चिकन डिनर खाएंगे। ओह माय गॉड। अरे भाई अरे M16A4 मिल गई हमें, और हमें M16A4 मिलने के बाद हमारी प्रीति हमसे जुदा हो गई है। हमारी प्रीति को हमने छोड़ दिया पीछे। प्रीति एक बार फिर से आऊंगा मैं तुझे बचाने। आई लव यू प्रीति। प्रीति मैं यही खड़ा हूँ प्रीति। सॉरी आपा कोई तो है। जादू जादू और जादू कहाँ है तू? जादू नहीं है यार, हमारा धूप वाला जादू नहीं है यार। हमारा धूप वाला जादू आएगा, और हमारा धूप वाला जादू कहाँ आएगा बता नहीं। मैंने देख इसको फोड़ना पड़ेगा मुझे आज। ओहो फूट गया जी, फूट गया जी। आई थिंक कोई है। एनीवन हियर? बिकॉज मैं डरता हूँ भैया आपसे। भैया मुझे मिर्ची खाने के लिए फिर से मत करो भैया, बच्चे की जान लो बेटा भैया। इतना मिर्ची खा चुका हूँ कि मेरे होठ सूख गए भैया, आप इतना सहा नहीं पा रहा भैया। भैया आई लव यू भैया। हमें 29 मिल गई तो अच्छा होगा। ओ माय गॉड, हम फिर से आगे जाएंगे। रिलोड करो और नीचे ऊपर चलते रहो। यार मुझे हेलमेट नहीं मिला अभी तक भाई, हेलमेट तो मिल जाओ। चलो आगे चलते, आगे चलते हम जाएंगे आगे।
काहे बिटवा, काहे इतना परेशान कर रहे हो बिटवा? कोई तो आ जा बिटवा मेरे हाथ से बनने के लिए बिटवा। मैं तड़प रहा हूँ बिटवा, कोई तो मर जाओ। कौन सी गन है? 1 मिनट, मैंने वो गन ली नहीं। मैंने वो गन मतलब हमारा गेम लैग हो चुका हो रहा है जी हमको। माँ मुझे कुछ नहीं दिख रहा माँ। माँ मुझे सब कुछ दिखने लगा। माँ मुझे सब कुछ दिखने लगा बिकॉज पावर ऑफ मॉम। मॉम की वजह से सब कुछ दिख रहा है मुझे। आई लव यू मॉम। हम अब यूजी तो है भैया, हमको पेन किलर दिलवा दीजिए भैया। रिलोड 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 करो जी। हेलो जी, कोई तो होगा यहाँ। मैं तो थक गया, आपको बोर हो गया मैं अभी देख कुछ तो मिल जा भैया, बच्चे की जान लेगा। अरे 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 भाई तू तो मर गया जी। एक बंदा मर गया, एक लोग होता थी। देखा गाइस, प्लेयर चला एक बंदे ने वहां से। हमें तो अभी तक हेलमेट ही नहीं मिला था, हमें हेलमेट मिल गया और हम प्लेयर के पास जा रहे दौड़े दौड़े। मेरे पीछे कोई है क्या? बिकॉज मैंने जिसको मारा, वैसे मुझे कोई मत मारना भैया। इस बार मिर्ची खाने की ताकत नहीं रही है भैया। चिली नहीं खाऊंगा मैं वापस, चिली नहीं खाऊंगा मैं वापस। आई हेट चिली, आई हेट चिली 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 चिली। चलो जल्दी से, मैं यहाँ फॉरवर्ड कर रहा हूँ आगे। फास्टर फास्टर फास्टर। बूस्टर लगाओ, हमारे बूस्टर लगा दिया और यहाँ से फॉरवर्ड हो जाएगा। ओ मेरी जाना कभी नहीं आना, दर्द मेरा इश्क मेरा मैं नहीं जाना। भैया यहाँ तो कोई है भैया, यहाँ कोई तो है। लगेगा यहाँ तो कोई तो है, यहाँ तो कोई है भैया। अरे भैया भैया डरा दिया। अरे वो तो प्लेयर की आवाज थी ना, कितना स्केरी था प्लेयर का आवाज। हाउ स्केरी ब्रो, हाउ स्केरी। ओए ओए गलती से मारने की, अब तो मरेगा। हाँ कहाँ है भाई? वेयर आर यू? फायरिंग तो हुई है मेरे ऊपर। भैया दिख गए हमको, भैया दिख गए हमको। You are dead. You are dead. Oh, so भाई अब तो इससे ज्यादा मिर्ची में नहीं खा पाऊंगा। तो गाइस आज का वीडियो आपको कैसे लगा? अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब। और मैं न्यू प्लेयर हूँ, मैं चिकन डिनर नहीं ले पाया, इसके वजह से सॉरी। मुझे गाइस बॉट मैच खेलनी चाहिए थी आपको प्रूव करवाने के लिए, बट मैंने रियल इंसान के मैच खेले।